दोस्तों, अगर आपको एचपी पंचायत सचिव का रिज़ल्ट चेक करना है कि आप टाइपिंग में सिलेक्ट हुए हो या नहीं, तो यहाँ पे चेक कर सकते हो। एचपी पंचायती राज डिपार्टमेंट में आपको जाना है। उसके बाद आपको ये वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आपको राइट कॉर्नर पे जाना है, यहाँ पे जहाँ पे एडमिट कार्ड लिखा रहेगा उस पर क्लिक करना है। और उसके बाद एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑफ पंचायती राज, और यहाँ पे आपको पंचायती राज, और यहाँ पे आप कोई भी, जैसे संदीप नाम से मैं सर्च कर लेता हूँ। आपका नाम फॉर एग्ज़ाम्पल संदीप है, या कोई और नाम लेके चलते हैं जैसे कि राहुल नाम से जितने भी कैंडिडेट होंगे उनका नाम यहाँ पे आ जाएगा विद फादर नेम। और यहाँ पे आप फादर नेम अपना देख सकते हो और मदर नेम भी देख सकते हो। ये कैंडिडेट सिलेक्ट रहेंगे और जिनका नाम नहीं आएगा वो सिलेक्ट नहीं होंगे। तो यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड पे जाना है। यहाँ पे फिर आपको अपना नंबर देना है, कोई भी नंबर दे सकते हो। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देना है। उसके बाद जैसे ही आप मोबाइल नंबर दोगे तो यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो ये पूरी वीडियो है, इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो एडमिट कार्ड, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी सिलेक्शन हुई है टाइपिंग टेस्ट के लिए या नहीं। और उसके अलावा उसमें आपके जो टाइपिंग टेस्ट का सेंटर है उसकी भी पूरी डिटेल विद डेट और टाइम दिया रहेगा। तो दोस्तों, इस तरह की वीडियो के लिए हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सब तक पहुंच सके। धन्यवाद।